नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम नमाम्यहम मम सहोदर। हे आर्य राष्ट्र के रहने वाले मेरे हम उम्र भाइयों, आप सभी को मेरा नमस्कार है। स्वागत है आप सभी का अपने इस पसंदीदा प्रोग्राम के अंदर। आज हम बात करते हैं सर्दी के इस मौसम में सर्दी से बचने के लिए, खांसी जुकाम से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि एलोपैथी दवाओं का प्रयोग करके हमारा शरीर रोगों का घर बनता जा रहा है और रोग भी ठीक नहीं हो रहे। जैसे खांसी का अगर इलाज करते हैं एलोपैथी में, दमा बन जाता है, और बुखार का इलाज करते हैं तो गठिया बन जाता है। इनकी चिकित्सा पद्धति बैक्टीरियोलॉजी है जो बैक्टीरिया को नष्ट करती है। जुखाम अगर हो जाता है तो इनके पास अगर इलाज कराते हैं, जुखाम से या तो माइग्रेन बन जाता है या याददाश्त कमज़ोर हो जाती है। लेकिन आयुर्वेद कहता है कि शरीर में खांसी क्यों हुई या नज़ला या जुखाम क्यों हुआ। आपकी आंतें कमज़ोर हो जाने से, डाइजेशन सिस्टम के कमज़ोर हो जाने से शरीर में जब कफ बनता है और गर्मी की अधिकता से वो कफ जब नासिका के द्वारा, छींक के द्वारा बाहर निकलता है उसको नज़ला कहते हैं, और जो कंठ मार्ग के द्वारा मुख से निकलता है तो इसको खांसी कहते हैं। अब यहाँ डॉक्टर क्या करते हैं, वो आपकी खांसी को सुखाने के लिए एंटीबायोटिक का प्रयोग करते हैं। उन्होंने कफ तो सुखा दिया लेकिन गर्मी को दूर नहीं किया, आपके डाइजेशन सिस्टम को मजबूत नहीं किया, जिसके कारण दोबारा फिर कफ बना। बढ़ी हुई गर्मी ने फिर कफ को नाक के द्वारा बाहर निकाला, तो बार बार कफ, खांसी, नज़ला होने से ये सुखाते रहे, वो फेफड़े में जाकर के जम जाता, लंग्स में जाकर के जम जाता है, जिससे दमा पैदा हो गया। तो आप लोगों को चाहिए कि अगर आपको सूखी खांसी है, चौथाई चम्मच हल्दी में 1 चम्मच देसी खांड, सफ़ेद शक्कर जिसको आप कहते हैं, वो मिला करके खा जाइए, या गुड़ में अदरक मिला करके गुड़ और अदरक का सेवन कर लीजिए, या खोहे की बर्फ़ी, असली अगर शुद्ध खोहे की मिल जाती है, 2 बर्फ़ी खोहे को दूध में घोल करके पी जाइए, सूखी खांसी ख़त्म हो जाती है। अब बात रही मलगम की खांसी की। अगर मलगम की खांसी आती है तो दिन में 3 बार, अगर आपका बीपी हाई नहीं होता तो, और आप कफज प्रकृति के व्यक्ति हैं तो आपको लवण भास्कर चूर्ण 1/4 चम्मच दिन में 3-4 बार लेना चाहिए। और अगर आप पित्तज प्रकृति के व्यक्ति हैं तो आपको एविपत्ति का चूर्ण दिन में 3-4 बार लेना चाहिए। और अगर आप वातज प्रकृति के व्यक्ति हैं तो कास्टर ऑयल से पेट साफ करना चाहिए, और फिर आपको हिंगवाष्टिक चूर्ण का प्रयोग करना चाहिए, दिन में 3-4 बार कर लीजिए। या बराबर का लहसुन, बाजरा और काला बासा मिला करके राख बना लीजिए, इस राख का प्रयोग कीजिए। इससे आप सदा के लिए खांसी से, नज़ले, जुकाम से मुक्त हो जाएंगे। फिर भी अगर आपको नज़ला रह जाता है तो आपको गर्म पानी पी करके ओढ़ कर लेट जाना चाहिए। जो खूब पसीना आ जाए उसको आप फ्रिज का कुल्फ़ी या बर्फ़ खा लीजिए, या एकदम पंखा या एसी चला लीजिए। अगर आपको लगता है कि नज़ला फिर भी ठीक नहीं हुआ तो हमने एक नशा बनाया है, गर्म पानी में नमक डाल करके उसको नाक में सोड़िए, नाक से ही वापस कर दीजिए, आपका ये ठीक हो जाएगा। बंद गले के कपड़ों का प्रयोग करना चाहिए, अपनी छाती को ढक करके रखना चाहिए। भोजन के बीच में गर्म पानी का प्रयोग कर दीजिए और आपका नज़ला जुकाम ठीक हो जाएगा। नहीं तो 1 गिलास के अंदर आधा नींबू निचोड़ करके उसमें 2 काली मिर्च उबाल करके गरम गरम पी करके सो जाइए, और पसीना ले लीजिए। खूब पसीना आ जाए पंखे को चला दीजिए, उससे भी आपका खांसी जुकाम नज़ला ठीक हो जाता है। नहीं तो नाड़ी वैद्य कायकल्प की बहुत ही उत्तम औषधि है जो नज़ले से माइग्रेन को, नज़ले या नमूनिया से बने हुए श्वास को और नमूनिया को सदा के लिए ठीक कर देती है। मात्र 1.5 महीने के अंदर आपको न नमूनिया होगा, न नज़ला होगा, न सिर दर्द होगा, न कमज़ोरी महसूस करेंगे, न बाल सफ़ेद होंगे। गच्छामि पुनर्मिलनाय, जा रहा हूँ दोबारा मिलने के लिए। अगर आपको औषधि की आवश्यकता है तो कोरियर से भी मंगवा सकते हैं,
या स्वयं रोहतक या दिल्ली आकर के नाड़ी दिखा करके अपनी औषधियों का प्रयोग कर सकते हैं। अपने परिवार को आप स्वस्थ रखें, स्वयं को स्वस्थ रखें। जय भारत, जय भारती। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने कमेंट्स और लाइक अवश्य शेयर करें। सभी महिलाओं से हाथ जोड़कर प्रार्थना है कि वे इस मिशन में अवश्य हमारे साथ जुड़ें, जिससे आने वाली आपकी संतान आपके बुढ़ापे का सहारा बने, आपका भाई, आपका पति, आपका पिता सर्वगुण संपन्न, यज्ञकर्ता एवं मातृ पितृभक्त बने। हमारा मिशन है अंग्रेजी दवाओं को भगाना और आयुर्वेद को अपनाना।